वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह से जी मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। किचन में जाने लगी थी जी खाना बनाने के लिए, तो मैंने सोचा व्लॉग का भी स्टार्ट कर लेती हूँ। टाइम इस वक्त 1 बज रहा है। अच्छा जी, मेरा लेट व्लॉग स्टार्ट करने का मकसद जो है वो ये था कि एक तो हमारी जी लाइट भी नहीं थी, ठीक है, और दूसरा ये कि जब लाइट नहीं थी पूरे घर में अंधेरा था, साथ ही जी हो रही है बहुत ही मज़ेदार सी बारिश। तो करते हैं व्लॉग का स्टार्ट। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलते हैं जी किचन में। अच्छा जी, मेरे कपड़े जो है 2 से 3 सूट सिलाई होके आ चुके हैं। ये जी रात को आप ही ने भेजा है, ये गुल अहमद का था। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, जैसे ही सूट आया है मुझे इतना इजी और कंफर्टेबल लगा है कि मैंने जो है रात को ही वेयर कर लिया। तो मैंने कहा मैंने भी उतारना नहीं है। आप ही ने कहा था मुझे साइज़ चेक करवाओ, मुझे सूट वापस भेजो, लेकिन मैंने क्या किया, मैंने पहना है, मैंने उतारा ही नहीं है, क्योंकि मुझे इतना सॉफ्ट और इतना अच्छा लगा है पहन के। क्योंकि ऐसे ना चूँकि सर्दियाँ थी और इस तरह पहन पहन के दिल इतना कोई अवजार हुआ था ना, मोटे कपड़े, ये बड़ा भाई ईजी सा। और सबसे बड़ी बात, मैंने जो है ना काफ़ी लूज़ जैसे कुर्ते होते हैं ना वैसे सिलाई करवाए हैं। और ये लोन का दुपट्टा है। और आप लोगों को हंसी की बात बताऊं, ये देखें, मैंने पीको ही नहीं करवाया अभी तक जी दुपट्टे को पीको ही नहीं करवाया हुआ, लेकिन मैंने वेयर कर लिया है। सूट बड़ा ही प्यारा, बड़ा अच्छा सा जो है ना लूज़ सा मैंने सिलाई करवाया, बड़ा अच्छा लग रहा है। तो खैर जी चलते हैं किचन में। अभी बनाना है जी मुझे खाना, और खाना बनाते हैं। बारिश भी हो रही है और इसके अलावा कुछ स्पेशल मज़े का भी बनाते हैं, क्योंकि बारिश हो रही हो, कुछ अच्छा ना बने कैसे हो सकता है। तो चलते हैं जी किचन में और बनाते हैं जी खाना। अच्छा जी, मैंने जो है ना वॉश करके रख दिए हैं टीले, ठीक है, कटिंग भी कर दी है, वॉश भी कर दिए हैं। बस यहाँ पे थोड़ा सा लहसुन अभी तक मैंने छीला है, और ये जो है ना टमाटर कटिंग करते हैं, साथ में प्याज ले लेते हैं और कढ़ाई में ऑयल डालते हैं और जी खाने की करते हैं तैयारी। बच्चे खेल रहे हैं इस वक्त, और चलिए जी बनाते हैं खाना। जी मेरी जो है ऑयल वाली बोतल तो टूट चुकी है, और यही रीज़न है कि वो बार बार जो है ना ऑयल बाहर आ रहा था, तो मैंने इसी में डाली है। झटपट से जी बनाएंगे, जल्दी से मैं प्याज कटिंग कर लेती हूँ। अच्छा जी, प्याज जो है लंबाई में मैं कटिंग करने वाली हूँ, ठीक है। झटपट खाना बनाना है, और क्योंकि इसके बाद मुझे जो है फ्रोज़न भी कुछ बनाना है, बना के मुझे फ्रीज़ करना है। उसके लिए मैं क्या कर रही हूँ, जल्दी से जो है खाने की तैयारी कर रही हूँ। छोटा छोटा सा कटिंग करके डालूँगी, क्योंकि लहसुन पर्सनली हमें इतना पसंद है कि जैसे ही मुँह में आता है बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस बनाते हैं जल्दी से। अच्छा जी, मेरा दिल कर रहा है कि आज जो है शामी कबाब बनाऊं और बना के जो है फ्रीज़ कर। अच्छा जी, ब्रेकिंग न्यूज़ देना मैं तो जी भूल ही गई थी। जैसा कि मैंने 2-3 ब्लॉग्स में काफ़ी ज़्यादा मैं परेशान भी थी कि मेरी फ्रिज भी ख़राब हो गई है, रमज़ान भी करीब है, तकरीबन 2-3 दिन रह गए रोज़ों में, ठीक है। और जी ये देखें जी मेरी फ्रिज अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गई है, ठीक है। कल कोई 4 घंटे लगा के फ्रिज जो है ठीक करवाई है। अभी अच्छे से मैं सारी वॉश करूँगी, और उसके बाद अभी चूँकि उन्होंने कहा कि 24 घंटे से ऑन करके रखें, ठीक है। तो उसके बाद अभी सारी मैं क्लीन करूँगी। फिर उसके बाद अपने फ्रिज को जो है ना दोबारा से ऑन करके, तो बस ये जो भी फ्रीज करनी है चीज़ें वो करेंगे, क्योंकि मैं ना बड़ी परेशान थी इस चीज़ से।
कल जो है तकरीबन सुबह बेटी को मैंने भेजा स्कूल, क्योंकि उनके स्कूल में रेड ऑरेंज डे था, ठीक है, क्योंकि पेपर्स जो हैं ख़त्म हो चुके हैं अभी। तो फिर मैं और मेरी छोटी बेटी, मेरे हस्बैंड जो हम चले गए थे। मैंने ले ली कुछ किचन के लिए चीज़ें, और अगर मेरे अल्लाह ने चाहा तो रमज़ान से पहले मेरा किचन जो है रेडी हो जाएगा। अगर रेडी हो जाता है तो जो भी मैंने नई चीज़ें ली हैं वो सारी जो है ना मैं वहाँ पे रखूँगी, सजाऊँगी जो भी। तो खैर ये जी शॉपिंग है, ऊपर रखी हुई है अभी, ठीक है। तो और इसके अलावा अपनी बेटियों की जो है ना ईद के लिए भी मैंने जो है ना कपड़े वगैरह लिए हैं, 2-2 सूट लिए हैं उनके, और वो भी मैं शेयर करूँगी। तो खैर जी यही रीज़न था कि अच्छा हाँ, आगे जी व्लॉग वाली बात कि कल क्यों मैंने साइलेंट व्लॉग डाला था, ये रीज़न था कि जो भाई हैं वो किचन में थे, काफ़ी ज़्यादा 2-3 आदमी थे, ठीक है। तो फिर मैं वॉइस ओवर नहीं कर पा रही थी, हस्बैंड भी मेरे घर ही थे, तो बस इसलिए मैंने साइलेंट व्लॉग ही जो है मैंने डाल दिया है। तो खैर अभी जी मैं जा रही हूँ किचन में, खाना शाना बना रही हूँ। मौसम बहुत प्यारा है, बारिश हो रही है बाहर। तो खैर अच्छा जी, बच्चे जो हैं मेरे बस भी खेल रहे हैं, उनको दूध वगैरह दूँगी जैसे खाना रेडी होता है, तो फिर खाना भी खिलाते हैं। और ये जी मसाला जो अच्छी तरह मैं भूनूंगी, तब तक जो है मैं थोड़ा सा चिकन जो है मैं वॉश कर लेती हूँ। अच्छे से जो है ना मैं मसाला सारा भूनने वाली हूँ, और थोड़ा सा चिकन मैं ऐड कर दूँगी। तकरीबन वीक में 2-3 दफ़ा चिकन मैंने बनाया, तो अब चिकन से ना दिल इतना कोई आवाज़ार हुआ है, सिर्फ टेस्ट के लिए मैंने थोड़ा सा चिकन डालना है, अदरवाइज़ चिकन आज बनाना नहीं था। मैंने सोचा था कि मैं शामी कबाब बनाऊंगी, शामी कबाब के लिए ही मैं जाऊँ चिकन मंगवाऊंगी, पर अब बस सोचा कि चले जी थोड़ा सा टेस्ट जो है बढ़ जाएगा। कीड़े गोश्त रेडी हो चुका है, और बस इसका पानी और मज़ीद ड्राई करूँगी, धनिया डालेंगे, गरम मसाला डालेंगे, और बस। जी ऑयल ये थोड़ी मज़ेदार से जो है ना रेडी हो गया, ठीक है, रेडी हो गया, ऑयल छोड़ती है, ये बड़ा मज़ेदार से रेडी हो गया। तो जी उसके बाद जी दोपहर के खाने का हो गया जी टाइम, और हस्बैंड आ गए थे घर। फिर खाना वाना खाने के बाद चूँकि मौसम जो है इतना अच्छा था और बारिश भी हो रही थी, फिर जी हमने पी मज़ेदार सी कड़क सी चाय, और साथ में टाइम स्पेंड किया जी बच्चों के साथ। आज जी मैंने शेयर की है आप सबके साथ अपनी सिर्फ दोपहर की रूटीन, और इसके अलावा जी शाम की क्या रूटीन थी वो इंशाल्लाह जो है ना अगले यानी कि कल के व्लॉग में मैं शेयर करूँगी।
कल जी मैंने लगाई हुई थी जी मशीन, रात को काफ़ी लेट तक मैं जो है ना कपड़े वगैरह वॉश करती रही हूँ, स्पिनर किए हैं कल। तो फिर आज सुबह मतलब बारिश होना स्टार्ट हो गई, तो ये रीज़न था कि मैंने क्या किया है कि रूम में सारे के सारे जो है कपड़े मैंने फैला दिए हैं, लगा दिया जी पंखा। और बस जी कपड़े शपड़े सारे ड्राई हो जाएंगे इंशाल्लाह कल तक। तो यही था जी हमारा आज का व्लॉग। किचन वगैरह साफ़ किया और सारे के सारे बर्तन मैंने वॉश कर दिए, क्योंकि शाम को जो है मुझे जो है ना फिर से बनाना था जी खाना। अब आप लोग सोच रहे होंगे दोपहर को मैंने सब्ज़ी बनाई है, शाम को क्या बनाना है जी। तो मैंने सोचा है कि कबाब वगैरह ऐसा कुछ बना के मैं जो ना फ्रीज़ कर देती हूँ। तो बस जी यही था जी हमारा आज का व्लॉग। आई होप आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।